أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يؤصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون صدق الله العظيم. محترم حضرات، سامعین کرام، حاضرین مسجد، عزیزو اور بزرگو، یہ قرآن مقدس کے پہلے پارے کی سورہ بقرہ کی پاکیزہ، نورانی، مبارک، بعظمت، مطہر آیتیں ہیں. دعا کیجئے رب العزت والجلال ان مقدس آیات کی روشنی میں صحیح اور سچی بات عرض کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اور ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس سے پہلے کی آیات میں ذکر تھا کہ ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ کیسی کتاب ہے جس میں کوئی شبہ نہیں، یعنی جس کے کلام الہی ہونے میں کوئی شک نہیں ہے، مگر اس کے باوجود مشرکین نے اللہ کے کلام ہونے میں شک کیا اور کیا کہا، یہ کلام جو ہے معاذ اللہ اللہ کا نہیں ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بنا لیا ہے اور کہہ دیا ہے کہ یہ اللہ کا کلام ہے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا لا ریب فیہ، اس کے کلام الہی ہونے میں کوئی شک نہیں. اس کا مطلب یہ ہے اگر آدمی انصاف سے کام لے اور غور و خوض کرے تو اس کو اللہ کے کلام ہونے میں کوئی شک و شبہ پیش نہیں آ سکتا. اس کا دل اندر سے بولے گا کہ یہ صرف واحد اللہ کا کلام ہے، یہ صرف اور صرف اللہ کا کلام ہے. اور اگر پھر بھی کسی آدمی کو شک اگر ہو رہا ہے، شک کر رہا ہے کوئی، تو اس کا مطلب پھر یہ ہوا کہ قرآن تو شک کرنے کے لائق نہیں ہے لیکن اس آدمی کے دماغ میں خلل ہے، نقص ہے، عیب ہے، اس کی سمجھ یہ ناسمجھ ہے، اس کو شعور نہیں ہے، اس کے علم کی کمی ہے، عقل کی کمی ہے، سمجھ کی کمی ہے، اس لیے اللہ کے کلام میں شبہ کر رہا ہے. اور اگر وہ معاند ہے، یعنی جانتا ہے یہ اللہ کا کلام ہے اور پھر بھی کہہ رہا ہے یہ نبی کا کلام ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اس شک اور شبہ کو دور کرنے کا طریقہ بتایا. کیا طریقہ بتایا تھا؟ اگر تمہیں اس کے کلام الہی ہونے میں شک ہے تو تم اس جیسی کوئی صورت بنا کے پیش کر دو، اور اکیلے نہیں بلکہ ساری دنیا کے انسان اور جن مل کر متفق ہو کر قرآن کی ایک صورت بنا کے دکھا دیں، اور صورت بھی بڑی بھی ہیں اور چھوٹی بھی ہیں. قرآن میں 114 صورتیں ہیں، ان تمام صورتوں میں سب سے بڑی صورت کون سی ہے؟
सूरह बकरा ढाई पारे की, और सबसे छोटी सूरत कौन सी है? सूरह कौसर। अल्लाह ने ये नहीं कहा सूरह बकरा जैसी सूरत बना के दिखा दो, बल्कि फरमाया बिसूरतिम मिन मिस्लिह, फातू बिसूरतिम मिन मिस्लिह, ले आओ कोई सूरत। कोई का मतलब 114 सूरतें हैं, छोटी भी है, बड़ी भी है, दरमियानी भी है, कोई सूरत ले लो, उस जैसी सूरत बना के पेश कर दो, तो तुम्हारी बात सही होगी कि हाँ ये खालिक का कलाम नहीं मखलूक का कलाम है। एक आदमी ने बनाया तो उस दूसरा आदमी उसी जैसा कलाम बोलो बना सकता है, बल्कि एक आदमी ने जो कलाम किया है दूसरा आदमी उससे अच्छा बना सकता है। एक शायर शेर कहता है तो दूसरा शायर भी शेर कह लेता है, बल्कि एक शायर बहुत उम्दा शेर कहता है और दूसरा शायर उससे अच्छा कह देता है, इसलिए कि ये भी इंसान का कलाम है, वो भी इंसान का कलाम है। ये इंसान ने बनाया दूसरा भी बना सकता है, इसने बनाया वो दूसरा इससे अच्छा बना सकता है। तो सीधी सी बात है, अगर ये अल्लाह का कलाम नहीं है, बंदे का कलाम है, तुम भी बंदे हो, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इंसान और बंदे हैं, अगर उन्होंने बना के पेश किया तो हाथ कंगन को आरसी क्या है, तुम भी कोशिश करो और पूरी दुनिया को मिला लो, वदरू शुहदाकुम मिन दूनिल्लाह इन कुंतुम सादिकीन, अपने तमाम हिमायतियों को बुला लो और मदद ले लो, और उसके बाद कुरान की एक छोटी सी सूरत उस जैसी कोई सूरत बना के दिखा दो। अगर तुमने बना दी तो तुम सच्चे हो, इंसान का कलाम है, अल्लाह का कलाम नहीं है, खालिक का कलाम नहीं। और अगर नहीं बना पाए, अगर नहीं बना पाए तो इसका क्या मतलब है? ये इंसानों के बस में नहीं है, मखलूक के बस में नहीं है, और मखलूक के बस में वही होगा जो मखलूक कर सकती है। ये मखलूक का कलाम नहीं बल्कि किसका कलाम है? खालिक का कलाम, पैदा करने वाले का कलाम। और फिर अल्लाह ताला ने यह भी कह दिया जो अल्लाह ही कह सकता था, फइल्लम तफालू, और अगर नहीं बना पाए बात खत्म हो जाती। अल्लाह फरमाता फइल्लम तफालू, और अगर तुम ना बना सके, वलन तफालू, और तुम कभी भी बना नहीं सकते, ताकत ही नहीं किसी ने। फिर उसके बाद भी अगर तुमने इसे कलाम इलाही ना माना और फिर भी तुम ये कहते रहे ये नबी का कलाम है, फत्तकुन नारल्लती, तो फिर उस जहन्नम की आग से अपने आप को बचा लो, उइद्दत लिल काफिरीन, जो काफिरों के लिए तैयार की गई है, वकूदुहन नात वल हिजारा, जिसका ईंधन इंसान और पत्थर हैं, उससे बचा लो। गर्दे की सन्नाटा तारी हो गया, जितने काफिर थे मुशरिक थे, कोशिश के बावजूद कोई कुरान जैसी छोटी सी सूरत भी बना नहीं पाया। तो जब आदमी आजिज हो जाता है और वो तय करता मानना भी नहीं है और बना भी नहीं सकते हैं, तो फिर क्या करता है? वो और हीले और बहाने तलाश करता है, जबरदस्ती की उसमें फी निकालता है। इसमें ये बात है, इसमें ये कमी है। अल्लाह का कलाम होता तो हम बना तो नहीं पाए इस जैसा कलाम, मगर अल्लाह का कलाम है ही नहीं, फिर क्यों नहीं है भाई? जब तुम बना भी नहीं पाए तो फिर क्यों नहीं है? कहते इसलिए कि अल्लाह ताला सबसे बड़ा है, आजमत वाला है। तो जो आजमत वाला है, उस आजमत वाले मालिक के कलाम में वही चीजें होना चाहिए जो अजमत वाली हैं। छोटी छोटी हकीर हकीर मामूली मामूली चीजें अल्लाह के कलाम में जिक्र है, जैसे मक्खी का जिक्र है कुरान में। तुम यहां कैसे बैठो? कैसे बैठो? किसके साथ आए? चुपचाप बैठो। मक्खी का जिक्र है कुरान में, और मक्खी को कैसा समझा जाता है? बहुत अच्छी चीज समझा जाता है, तो खराबी चीज है। मक्खी जो है वो गुलाब के ऊपर कभी नहीं बैठती,
शमामे पर, ऊद पर, हिना पर, खुशबू पे नहीं बैठती। मक्खी जब भी बैठती है खून पर, पीप पर, गलादत पर, गंदी चीज़ों पर बैठती। तो ऐसी अदना मखलूक, हकीर मखलूक, उसका जिक्र अल्लाह के कलाम में नहीं होना चाहिए, है ना? ये क्या है जो कह रहा है, वो एतराज कर रहा है, उसकी समझ कैसी है? वो नासमझ है, नाफहम है, अकल की कमी है उसकी। जैसे वो एक आदमी था और वो क्या करता था, जिल्द बनाता था, किताबों की जिल्दें बनाता था, और उसकी एक ख़राब आदत भी थी, जो किताब उसे दी जाती चाहे जितनी कीमती, पहले उसे पढ़ता था और पढ़ने के बाद अपनी समझ के एतबार से उसमें गड़बड़ भी कर देता था। ये समझ में आया ये गलत है तो उसने उस जगह पर कुछ और लिख दिया, ये हरकत भी किया करता था वो। तो एक साहब उसके पास कुरान पाक लेके गए, कहने इसकी जिल्द बना दीजिए, लेकिन कोई हरकत न कीजिएगा आप, ये किसी इंसान की लिखी हुई किताब नहीं, अल्लाह का कलाम है, इसमें गड़बड़ न कीजिएगा, इसको इस्लाह करने की इसकी कोशिश न कीजिएगा। हमने कहा आप कैसी बात कर रहे हैं, अरे अल्लाह के कलाम में हम क्या इस्लाह करेंगे। खैर उन्होंने बना दी जिल्द, अब वो लेने आए, कहने लगे जिल्द तो बहुत अच्छी, बताओ इतनी कुछ गड़बड़ तो नहीं किया आपने। कहले इसमें हम क्या गड़बड़ कर सकते थे, हाँ जहाँ कहीं बहुत बड़ी गलती थी वो मैंने ठीक कर दी। उसने कहा अरे अल्लाह के बंदे गजब कर दिया कुरान में, वो गलती क्या किया तुमने? तो कहने लगा कि कुरान में बताइए अल्लाह का कलाम है, इसमें कहीं शैतान का नाम होना चाहिए? शैतान सबसे बुरी मखलूक है, बदतरीन मखलूक है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, मैं पनाह चाहता हूँ मर्दूद शैतान की बुराई से। तो उस मर्दूद का नाम कहीं कुरान में होना चाहिए? दूसरी बात, कहने लगा फिरौन कितना बड़ा जालिम था, खुदाई का दावा करता था, उसने 70,000 बच्चों को कत्लेआम किया, अंबिया की औलाद को जलील किया, तो कहीं उसका नाम होना चाहिए कुरान में? इतना गंदा और गलीज आदमी। और साहब कुरान में जिक्र है हामान का, जो फिरौन का वजीर था। तो सारे काम जो बिगड़ते हैं हुकूमत के, वो बादशाह की वजह से नहीं बिगड़ते, किसकी वजह से? वजीरों की वजह से। और जो बनते हैं हुकूमत के काम, हुकूमत अगर अच्छी चलती है तो भी बादशाह का कमाल नहीं है, ये वजीरों का कमाल होता है। वजीर विद्र से बना है, और विद्र के माने बोझ, पूरी हुकूमत और सल्तनत का जो बोझ होता है वो बादशाह पे नहीं होता, किस पे होता है? वजीरों पे होता है। और वही अपने दिमाग से सल्तनत चलाते हैं, मशवरे देते हैं, अच्छे मशवरे देते हैं तो अच्छी हुकूमत चलती है, ख़राब मशवरे देते हैं हुकूमत में जुल्म होता है, ज्यादती होती है, नाइंसाफी होती है, तबाही बर्बादी आती है, सब वजीरों का काम। सैयदना हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ये वजीर थे। हजरत अली किसके वजीर थे बोलो भाई? हजरत सिद्दीक अकबर के वजीर। और सिद्दीक अकबर के बाद जब फारूक आदम की दौर खिलाफत हुई तो किसके वजीर थे? हजरत फारूक आदम के वजीर। फारूक आदम के बाद कौन खलीफा हुआ? हजरत उस्मान बिन नूरैन, तो उनके वजीर। और तीनों खुलफा की खिलाफत के ज़माने में जो हुकूमत हुई और खिलाफत हुई इतनी आला दर्जे की, हर तरफ अमन व अमान, चैन व सुकून, अदल व इंसाफ, तरक्की हो रही है, इलाके फतेह हो रहे हैं,
अल्लाह का परचम लहरा रहा है, दीन इस्लाम बढ़ता चला जा रहा है। सिद्दीक अकबर के जमाने में 11 लाख मुरब्बा मील पर इस्लामी परचम लहराया, कितना? फारूक आजम के जमाने में उनको तो दीन की एजाद और तकवीयत और इज्जत और गलबे के लिए अल्लाह के नबी ने मांगा था, तो उनके जमाने में इस्लाम को ऐसा गलबा मिला कि 22 लाख मुरब्बा मील, यानी चौड़ाई भी और लंबाई में 22 लाख इलाके पर इस्लामी परचम लहरा रहा है, और हर तरफ अमन अमान है, और हर आदमी फारूक आदम को दुआएं दे रहा है, कोई गाली देने वाला नहीं था फारूक आदम। और गाली जो देता है वो कौन देता है? शरीफ आदमी कभी गाली देते हैं? गाली देने वाला खुद बता रहा है हम हैं कौन, यानी वो बता रहा हमारे अंदर शराफत नहीं है। हजरत अली कहते हैं वइदा अमुरु अलल्लहीमी यसुबुनी, जब मैं किसी कमीने आदमी के पास से गुजरता हूं वो मुझे गाली देता है। हजरत अली ने बताया गाली कौन देता है? बोलो, कमीना। हजरत अली को गाली दे या हजरत उस्मान को गाली दे या हजरत फारूक आजम को गाली दे या हजरत सिद्दीक अकबर को, किसी भी सहाबी पर जो उंगली उठाए ये गाली बकना है, आयब लगाना, उन पे इल्जाम लगाना। तो जितने भी इल्जाम लगाने वाले हैं सहाबा पर वो सब के सब शरीफ हैं? ये क्या है वो, क्या है वो? अरे बताओ ना क्या है, क्या है वो? ये बगल में तुम्हारे बैठे क्या है वो लोग? बड़ी मुश्किल से बोले आप, लगता कुछ परेशानी है बोलने में, कुछ दिक्कत, क्या है वो? और किसने बताया गाली बकने वाले कमीने होते हैं, जिनका नाम लेते हैं, जिनका नाम मोहब्बत के दावे कर करके सहाबा को गालियां दे रहे हैं? वो हजरत अली खुद बता रहे हैं कि गाली बकने वाला मुसलमान नहीं होता, मोमिन नहीं होता। सबाबुल मुस्लिमी फुसूकुन, किसी भी मुसलमान को गाली देना ये फिस्क है, फिस्क, खुला हुआ गुनाह है। ये हदीस है वकितालु कुफ्र, और किसी भी मुसलमान को कत्ल कर देना कुफ्र है, और गाली देना फिस्क है। और जितना बड़ा आदमी हो, जितना बड़ा बुजुर्ग हो, जितना अल्लाह का महबूब बंदा हो, उसको गाली दे वो आदमी उतना ही बड़ा हर गाली देने वाला कमीना। लेकिन जो जितने बड़े आदमी को अल्लाह के वली को गाली दे वो क्या है? तो वो कमीना सिर्फ नहीं है बल्कि क्या है वो? छोटा कमीना नहीं, बहुत बड़ा कमीना है। अल्लाह के महबूब बंदों को, मकबूल बंदों को, जिनसे खुदा कह चुका रज़ी अल्लाह अन्हुम व रज़ू अन्हु, अल्लाह उनसे राजी हो चुका है, वो भी अल्लाह ताला से राजी है, इतने बड़े बड़े लोग जो उनको बुरा भला कहे और जो उनकी शान में गुस्ताखियां करे, ये कौन लोग हैं, कहां से आए भाई, किसके साथ हैं? इनका इंतजाम करिए ना, जिसके पास है वो अपने पास बिठाए, अपने पास बिठा लो, अपने पास बिठा लो, भगाओ नहीं, बिठा लो। तो जो अल्लाह के इतने बड़े महबूब बंदे हैं, जो आदमी उनको गाली दे तो छोटा कमीना होगा, बताइए, जिनकी अल्लाह तारीफ करे और कोई उनको बुरा कहे, इसका मतलब वो सिर्फ कमीना नहीं है बल्कि क्या है वो? बहुत बड़ा कमीना है। तो हजरत अली फरमाते हैं वइदा अमुरु अलल लहीमी यसुबुनी, जब मैं गुजरता हूं किसी कमीने के पास से और वो मुझे गाली देता है, तो हजरत अली क्या कहते हैं? फमदईतु सम्मा वकुलतु ला यानीनी, तो मैं वहां से आगे बढ़ जाता हूं और अपने दिल से कह देता हूं तुम्हें नहीं कहा है, बकने दो। यानी गाली देने वाले को पलट कर जवाब में हजरत अली फरमाते मैं गाली नहीं देता। क्यों?
इसलिए गाली देना काम किसका है? कमीने का है। अब उसने गाली दी और आप शरीफ आदमी हैं, अगर आपने पलट के गाली दे दी तो आपने क्या किया, अपनी शराफत खो दी और आप कमीने बन गए। फरमाते मैं आगे बढ़ जाता हूं, तो हजरत अली रजी अल्लाह तआला, मैं अर्ज कर रहा था, हजरत फारूक आजम ने हुकूमत की है, इस्लामी परचम लहराया है, हजरत अली उनके वजीर थे, कितने इलाके पे? 22 लाख। और ऐसा इंसाफ, ऐसा आदल, अल्लाह अल्लाह, मुसलमान ही नहीं गैर मुस्लिम भी उनको दुआएं देते थे, देते हैं, तारीफ करते थे और आज भी तारीफ करते हैं। हर इंसाफ पसंद आदमी तारीफ करता है। मुझसे फारूक मुअज्जम की अदालत को न पूछ, मुझसे फारूक मुअज्जम की अदालत को न पूछ, उनको हर छोटा बड़ा दिल से दुआ देता है, हर आदमी दुआ देता है। ईसाइयों ने मजहब के इख्तिलाफ के बावजूद फारूक आदम की शहादत पर अपने गिरजाघर के ऊपर लिख दिया था, या उमर मा कुंता वाली उमल कुंता वालिदा, अय उमर तुम हमारे हाकिम नहीं थे बल्कि हमारे क्या थे, वालिद। किसे कहते वालिद? बाप। यानी आपकी शहादत से मुझे ऐसा गम हो रहा है कि हर हमारे मुल्क का बादशाह नहीं शहीद किया गया, कत्ल किया गया, बल्कि हमारे बाप को कत्ल कर दिया गया, इतना अफसोस। तो फारूक आजम की हुकूमत ऐसी, और तरक्की कर रहा है इस्लाम, वजीर कौन है? हजरत अली। अब हजरत उस्मान ज़ुन्नूरैन का जमाना आया। हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने में जितनी फतूहात फारूक आजम के ज़माने में थी, उन्होंने बगावत की, फिर से उन इलाकों को फतेह किया, अफ्रीका फतेह हुआ, कब्रस फतेह हुआ, और सिंध तक, अफगानिस्तान तक, ये पूरा इलाका हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने में फतेह हुआ। रशिया, आर्मीनिया, आजरबाईजान, अफ्रीका, ये पूरे इलाके। और पता है आपको, 47 लाख मुरब्बा मील पर, कितना वहां 22 लाख था हजरत उस्मान के जमाने में, 47 लाख मुरब्बा मील पर इस्लामी परचम लहरा रहा है, फुतूहात पे फुतूहात हो रही है। जब हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का जमाना आया तो पूरा दौर इख्तिलाफात में गुजर गया, एक भी शहर फतेह नहीं हुआ, ऐसे हालात थे। तो किसी ने उनसे पूछा कि हजरत ये बताइए, अबू बकर, उमर, उस्मान के जमाने में बड़ी फतूहात हुई, इस्लामी परचम बड़े बड़े इलाकों में लहराता रहा, और आपके जमाने में एक इलाका भी नहीं फतेह हुआ। हजरत अली का जवाब, फरमाने लगे, उनके ज़माने में वजीर मुझ जैसे लोग थे और मेरे ज़माने में वजीर तुम जैसे नालायक लोग हो, लिहाजा फतवा कहाँ से हो। तो मैं अर्ज ये कर रहा था कि कुरान में जिक्र किसका है, उसने क्या कहा, जिल्द साद ने कहा, बताइए कहीं कुरान में कहीं फिरौन का नाम होना चाहिए, कहीं हामान का नाम होना चाहिए? कुरान में हामान का भी जिक्र है, और हामान कौन था, कौन था? फिरौन का वजीर था। वकाल या हामान उबली सरहल्ली, फिरौन ने कहा, हामान एक बहुत ऊंची इमारत बनाओ और उस पर हम चल करके देखेंगे, फतलिया इला इलाही मूसा, हम देखे मूसा कह रहे हैं खुदा ने मुझे नबी बनाया, देखे खुदा है भी। वो वजीर वही था फिरौन को गलत मशवरे देने वाला, गलत रास्ते पे ले चलने वाला, गर्दे की कहीं हामान का कुरान में जिक्र होना चाहिए? तो उन्होंने कहा, ये बताओ फिर तुमने किया क्या, कुरान में किया क्या तुमने, फिर क्या इसलाह की? कहने लगा, जहां पर शैतान का नाम था वहां मैंने आपका नाम लिख दिया। किसका नाम? जो सांप जिल्द बनवाने आए थे, भाई शैतान थे अच्छे तो आप।
जहां शैतान का नाम था वहां मैंने आपका नाम लिख दिया, और जहां फिरौन का नाम लिखा हुआ था वहां आपके बाप का नाम लिख दिया। और कहां बताइए कुरान में लिखा वो मैंने देखा, वखर मूसा सईका, इसके माने हैं मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश होकर के गिर पड़े। फलम्मा तजल्ला रब्बुहु लिलजबल, जब अल्लाह ने अपनी तजल्ली पहाड़ पर डाली तो क्या हुआ, फखर मूसा सईका जालहु दक्का, अल्लाह की तजल्ली ने पहाड़ को रेजा रेजा कर दिया। फखर मूसा सईका, और मूसा अलैहिस्सलाम बर्दाश्त न कर पाए, बेहोश होकर के गिर पड़े। अरबी में खर्रा के माने गिर पड़ना, और खर फारसी में इसके माने दूसरे हैं, जैसे शहाब और शहाब, शहाब साकिब, शहाब साकिब उसके माने तो चमकने वाला सितारा है, और शहाब के माने क्या है, गधा। क्या माने फारसी में, गधा, और गधा अकलमंद होता है। कितने लोगों ने नाम रख दिए शहाब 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 करके बुला रहे, शिहाब। तो इसी तरीके से खर्रा के माने अरबी में क्या है, बोलो सुभान अल्लाह, खर्रा के माने अरबी में गिर पड़ना। फखर मूसा सईका, मूसा बेहोश होकर गिर पड़े। और खर के माने फारसी में गधा, फारसी में गधा। अब वो आदमी खुद ही गधा था जो कुरान में इस्लाह कर रहा था, कहला ये बताइए कुरान में लिखा खर्रा मूसा सईका, मूसा का गधा, हालांकि मूसा के बाद गधा नहीं था, गधा तो ईसा के पास था, लिहाजा मैंने मूसा काट के ईसा लिख दिया। तो ये जो काम कर रहा था वो आदमी क्यों कर रहा था, क्यों कर रहा था, ये जानबूझ के कर रहा था, गलती जानबूझ के कर रहा था, नहीं, वो नासमझ था, अहमक था, बेवकूफ था, कि अगर शैतान का नाम आया है तो काहे के लिए आया, उसकी बुराई बयान करने के लिए आया है, कोई तारीफ के लिए थोड़ी आया है। फिरौन का अगर, हामान का अगर जिक्र है तो उसकी मजम्मत बुराई बयान की गई है, कुरान में तारीफ थोड़ी की गई। ये नहीं समझा उसने, उसने समझा कुरान जैसी मुकद्दस किताब में शैतान का नाम नहीं होना चाहिए, फिरौन का नाम नहीं होना चाहिए, है ना, हामान का नाम नहीं होना चाहिए, उसने कहा। तो उसने जो ये गलतियां की थी ये कैसे की थी, जानबूझ के नहीं की थी, उसके पास, गरीब के पास इल्म ही नहीं था, इतनी समझ ही नहीं थी, इसलिए वो समझ रहा था ये नहीं होना चाहिए, उसने अपनी इत्तला कर दी। लेकिन ये मक्के के जो मुशरिक थे जिनसे कुरान ने कहा अगर इसके कलाम इलाही होने में तुम्हें शक है तो हम तुम्हें चैलेंज करते हैं कि तुम क्या करो, इसी जैसी एक सूरत बना के ले आओ। जब नहीं ला पाए तो कहने लगे हम इसकी सूरत जो है कोई सूरत तो नहीं बना पाएंगे, लेकिन ये अल्लाह का कलाम है नहीं। तो क्यों नहीं है भाई, अब क्या बात है, कहने इसलिए कि कुरान अल्लाह का कलाम है, और अल्लाह की जात बड़ी बाअज़मत है, अल्लाह के कलाम में बाअज़मत चीज़ों का जिक्र होना चाहिए, और घिनौनी चीज़ों का और हकीर चीज़ों का और मामूली चीज़ों का अल्लाह के कलाम में जिक्र नहीं होना चाहिए। और जो एतराज़ करने वाले थे वो कौन लोग थे, जाहिल थे, वो सब अरब लोग थे, उनकी ज़बान में अल्लाह का कलाम नाज़िल हुआ, वो समझते थे कि कुरान में जहां कहीं मक्खी का जिक्र आया है, मकड़ी का जिक्र आया है, तो ये बिला वजह नहीं है, वहां पे मकड़ी ही का जिक्र होना चाहिए, वहां मक्खी ही का जिक्र होना चाहिए, ये होना ये था। मगर वो लोग जाहिल नहीं थे बल्कि मुआनिद थे, मुआनिद का मतलब इल्म है मगर उसके बावजूद डटा हुआ है अपनी गलती के ऊपर, मानने के लिए तैयार नहीं है, टांग टूटी है मगर फिर भी अड़ाए हुए हैं उसको। तो उन्होंने क्या एतराज किया, कहा कि देखो भाई कुरान में मक्खी का जिक्र है, कहां मक्खी का जिक्र है, इन्नल्लज़ीना तदऊना मिन दूनिल्लाह,
वो लोग जो अल्लाह तबारक व ताला के अलावा गैरुल्लाह की इबादत करते हैं उनका हाल क्या है? फरमाया अल्लाह ताला ने लन यखलुकू जुबाबन, अगर वो सब इकट्ठा हो जाएं और पूरी कोशिश करें मिलकर के, जिन जिन की पूजा होती है पूरी दुनिया में अल्लाह के अलावा, वो सब मिलकर के अगर कोशिश करें, लन यखलुकू जुबाबा, तो बड़ी चीज तो क्या है, वो लोग मक्खी भी बोलो नहीं बना सकते। तो यहां बताइए मक्खी का जो जिक्र आया है तो क्या तारीफ के लिए आया है? यहां बताना मक्खी जैसी हकीर और मामूली चीज भी, जिनको तुम खुदा कहते हो, अल्लाह ने तो आसमान बनाया है और जमीन बनाई है और कुल मखलूकात अल्लाह ने बना दी हैं, जिनकी पूजा अल्लाह के अलावा तुम करते हो, एक नहीं सब के सब वलबुतमउला, अगरचे वो इस काम के लिए इकट्ठा हो जाएं और मिलकर के कोशिश करें, फिर भी एक मक्खी बोलो नहीं बना सकते। अल्लाह बता रहा है ये बिल्कुल बेकार है, जिनकी तुम इबादत, बेबस हैं, मजबूर हैं, आजिज हैं, और जो बेबस हो, लाचार हो, मजबूर हो, वो खुदा, अरे बोलो ना, खुदा नहीं हो सकता। अब अल्लाह ताला ने क्या मिसाल फिर क्या कहा आगे? कहा ये तो मैंने कहा मक्खी नहीं बना सकते, इतने आजिज हैं, इससे बढ़ के सुनो, वही यसलुबहुम ज़ुबाब शैयन, और अगर मक्खी उनके चढ़ावे में से कोई चीज छीन ले, लयस्तनक़िदूहु मिन्हु, तो उस चढ़ावे की चीज को भी ये बचा नहीं सकते हैं, यानी मक्खी से भी ज्यादा क्या है ये? क्यों भाई क्या हुआ, कोई बात? मक्खी से भी ज्यादा क्या है ये? अरे बताओ तो, इधर देखो, मक्खी से भी ज्यादा, मक्खी से भी ज्यादा कमजोर है, आजिज है। क्यों? मक्खी जो चढ़ावा किसी ने चढ़ा दिया, मक्खी आके खा रही है, ये उस चढ़ावे को मक्खी से बचा नहीं सकते, इतने आजिज है। वही यसलुबुहुम ज़ुबाबु शैयन ला यस्तनक़िदूहु मिन्हु ज़ौफ़ अत्तालिबु वल मतलूब, अल्लाह फरमाता ऐसा माबूद भी कमजोर है और उस माबूद के पुजारी भी कमजोर है। ये जिक्र किया कुरान ने मक्खी का, तो यहां मक्खी का जो अल्लाह ने जिक्र किया है ये बेतुका है या बहुत तुक की बात है? बताइए कैसी है? बिल्कुल सटीक मिसाल दी है अल्लाह ने, इससे अच्छी मिसाल हो नहीं सकती। इसी तरीके से अल्लाह ताला ने एक जगह मिसाल दी है, कहा है कि मकड़ी की, और मिसाल क्यों दी जाती है बोलो? ताकि बात कायदे से समझ में आए। कुरान काहे के लिए अल्लाह ने नादिल फरमाया? ताकि कोई ना समझे कुरान को, है हुदल लिन्नास, तमाम इंसानों की हिदायत का जरिया है, और तमाम इंसानों को हिदायत जब मिलेगी जब लोग कुरान को समझेंगे। इसलिए अल्लाह ताला ने कुरान को कैसे समझाया, क्या कहा? तिलकल अमसाल नज़रबुहा लिन्नास, ये मिसालें हैं, ये हम लोगों को समझाने के लिए कुरान में बयान करते हैं। वमा याक़िलुहा इल्लल आलिमून, इन मिसालों को समझते नहीं हैं मगर इल्म वाले समझते हैं, इससे अच्छी मिसाल हो नहीं सकती। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मिसालें दे दे के समझाया। अल्लाह की मिसाल अल्लाह की मिसाल है, नबी की मिसाल नबी की मिसाल है, अल्लाह की जैसी मिसाल कोई पेश नहीं कर सकता, और नबी ने जो दी है वो भी कितनी आला दर्जे की मिसाल। अल्लाह के नबी ने क्या मिसाल दी? जब गलत काम हो तो जो लोग अच्छे लोग हैं उनको क्या करना चाहिए बोलो? नहीं रोकना चाहिए, कह हम नहीं गलत हैं, वो कर रहे हैं गलत, गलत किया करें, ये करें, उनको रोकना चाहिए। क्यों साहब? हम अपनी खबर में जाएंगे, वो अपनी खबर में जाएंगे, हम अपने सही कर लें, अपने घर में उजाला कर लें, दूसरे घर में उजाला करने की, दूसरे के घर में उजाला करने की क्या जरूरत? लोग यही सोचते हैं। अल्लाह के नबी फरमा रहे नहीं, अगर दूसरे की तुमने इस्लाह नहीं की
तुमने बुराई को रोकने की कोशिश नहीं की तो खाली बुरा ही नहीं पकड़ा जाएगा बल्कि तुम भी पकड़े जाओगे, खाली उसका नुकसान नहीं होगा बल्कि तुम्हारा भी नुकसान होगा। और फिर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको मिसाल देके समझाया। क्या कैसे समझाया? मिसाल, क्या उम्दा मिसाल दी आप? आपने फरमाया यूं समझो कि आदमी दरिया का सफर कर रहा है जहाज के जरिए से, बहरी जहाज, दरिया का जहाज, समंदर का जहाज, उसमें दो क्लास हैं, हैं एक ऊपर का और एक नीचे का। ऊपर का जो क्लास है उसमें आला दर्जे के लोग बैठे हुए हैं और नीचे का जो क्लास है उसमें कम दर्जे के लोग बैठे हुए हैं, लेकिन पानी का इंतजाम नीचे के क्लास में नहीं है बल्कि ऊपर के क्लास में है। जब ये नीचे वाले पानी की जरूरत होती है, जब ऊपर वाले दर्जे में जाते हैं तो चूंकि वहां बड़े लोग बैठे हुए हैं, ये कम दर्जे के लोग हैं, इसलिए वो गुस्सा होते हैं, बार बार तुम यहां आ रहे हो, डिस्टर्ब कर रहे हो, आजिज कर रहे हो, बार बार डांटे उनको। तो ये नीचे वाले बुरा माने और कहे कि अच्छा ठीक है, अब नहीं आएंगे तुम्हारे पास पानी लेने के लिए, हम खुद ही पानी का ऐसा इंतजाम करेंगे, तुम्हारे पास कम होगा तो तुम खुद ही हमारे पास लेने आओगे, हम अपने जहाज में सुराख किए लेते हैं और डायरेक्ट समंदर का पानी हमारे जहाज में आ जाएगा, तुम्हें जरूरत है तुम भी लेने आना। तो ऊपर वाले दर्जे वालों को मालूम हो जाए कि ये अहमक जहाज में सुराख करने जा रहे हैं, तो बड़े लोग क्या कहें, अरे होगा करने दो सुराख, ये डूबेंगे, हम थोड़ी ना कोई डूबेंगे। अगर उनका हाथ नहीं पकड़ेंगे और उनको नहीं रोकेंगे, हालांकि सुराख उन्होंने नहीं किया मगर सुराख करने वाले को अगर नहीं रोकेंगे तो क्या फरमाया, ना नीचे वाले बचेंगे ना। देखा आपने कितनी उम्दा मिसाल, ये नबी की मिसाल है, ये कुरान की मिसाल है। अल्लाह फरमाता है जो गैरुल्लाह को इन्नल्लज़ीना यत्तखिज़ून मिन दूनिल्लाहि औलिया मसलुहुम कमसलिल अनकबूत, जो अल्लाह के अलावा गैरुल्लाह को हाजत रवा, मुश्किल कुशा, काम बनाने वाला समझते हैं, अल्लाह फरमाता उनकी मिसाल ऐसी है जैसे मकड़ी। वहां जिक्र था काय का, मक्खी का, यहां जिक्र है मकड़ी। क्या इत्तखदत बैता, कैसे मकड़ी ने अपना घर बनाया। मकड़ी का घर देखा है ना, आरसीसी का होता है, उसने अपना घर बनाया। काहे के लिए घर बनाया जाता है, ताकि बारिश हो तो पानी सारा घर में आए, है ना। घर काहे के लिए, तो हिफाजत के लिए होता है, महफूज रहे हम। मकड़ी भी अपना घर बनाती है अपनी हिफाजत के लिए, मगर मकड़ी का घर कितना मजबूत होता है। इन्ना उहानल बुयूति लबैतुल अनकबूत, तमाम घरों में सबसे कमजोर घर मकड़ी का जाला है, फूंक मारो तो उड़ जाए। ऐसे अल्लाह के अलावा जितने सहारे हैं ये सब कमजोर हैं, और जैसे मकड़ी का जाला कमजोर होता है, हकीकत में एतमाद और भरोसा करने के लायक सिर्फ एक ही जात है और वो अल्लाह की जात है। इय्याका नअबुदु व इय्याका अल्लाह, तेरी बात, तुझी से मदद चाहते। तो कुरान में जब अल्लाह ने मकड़ी की मिसाल दे दी, कितनी उमदा मिसाल है मकड़ी का जाला, और कुरान में जब अल्लाह ने मक्खी की मिसाल दे दी, तो मक्के के मुशरिकीन ने एतराज किया, ये अल्लाह का कलाम नहीं, क्यों नहीं कलाम है? कहा अल्लाह ताला तो सबसे बड़े हैं, उनका कलाम भी बड़ा है, कहीं मक्खी का कुरान में जिक्र होना चाहिए, कहीं मकड़ी का जिक्र होना चाहिए, कहीं मच्छर का जिक्र होना चाहिए। मालूम यह हुआ ये अल्लाह का कलाम बोलो नहीं। अब सुनिए अल्लाह ताला जवाब दे रहा है उसका कुरान की इस आयत, ये अल्लाह ही का कलाम है। इसलिए जब किसी चीज को समझाने के लिए मिसाल दी जाती है तो मिसाल कैसे दी जाती है, छोटी चीज की दी जाती है या बड़ी चीज की? अरे छोटी चीज की क्यों दी जाएगी? अगर किसी बड़ी चीज की मिसाल देना है तो मिसाल भी काहे की दी जाएगी, छोटी चीज की, बड़ी चीज की।
और किसी छोटी चीज को अगर मिसाल में पेश करना है तो आसमान मिसाल में दिया जाएगा ना। अरे बोलो, आसमान बड़ा है सबसे, छोटी चीज को बताना है का जैसे चीटी का, कैसी चीटी होती है का ऐसे समझो जैसे आसमान, तो ये मिसाल सही होगी। अरे सही होगी, क्या खराब है बताइए, क्या गड़बड़ी इसमें, कहां चीटी कहां आसमान, है ना। और अगर बताना हो वो अमल बहुत छोटा है, बहुत छोटा है, बहुत मामूली सा है, कितना बड़ा है का जर्रा, जर्रे के बराबर, ये कहा जाएगा पहाड़ के बराबर। जब छोटी चीज बताना है तो मिसाल में पहाड़ को नहीं पेश किया जाएगा, छोटी चीज को, और बड़ी चीज जब बताना हो तो मिसाल में बड़ी चीज को पेश किया जाएगा। घिनौनी चीज को बताना हो तो इज्जत वाली चीज मिसाल में नहीं पेश की जाएगी, और इज्जत वाली चीज की मिसाल पेश करना हो तो घिनौनी चीज नहीं पेश की जाएगी। चाहे जितना बड़ा लायक हो, फायक हो, आलिम हो, अल्लामा हो, कोई भी हो, मिसाल जो दी जाती है तो जिस चीज की मिसाल दी जा रही उसके मुताबिक होना चाहिए, ना कि मिसाल देने वाले के मुताबिक होना चाहिए। आप बादशाह हैं, आपको जो है ये जर्रे की मिसाल नहीं देना चाहिए। क्या मिसाल काहे के लिए, अपने लिए दी है, तुम्हारे लिए दी है। तो अल्लाह ताला क्या फरमाता, ऐसी फक्कड़बाजियों से, वो अरब लोग थे, वो समझते थे इससे अच्छी मिसाल नहीं हो सकती, मगर जब आदमी तय कर ले कि हमें मानना नहीं है तो इसी तरह के उल्टे सीधे एतराज करता है। जैसे वो कौन, मिर्जा मदर जाने जाना ने शहीद की बीवी, मिर्जा मदर जाना बहुत बड़े बुजुर्ग थे, बहुत बड़े बुजुर्ग, कहां कहां से लोग इस्लाह के लिए आते थे, मगर उनकी बीवी जो थी वो उनकी बुजुर्गी की कायल नहीं थी और बड़ी सख्त मिजाज वाली औरत, बदअखलाक। तफसील में जाने का, और मिर्जा साहब बड़े नाजुक और बीवी करेला और नीम चौड़ा। एक साहब आए, वो हजरत ने कहा जाओ घर पे पूछ के आओ कि खैरियत है, कोई जरूरत तो नहीं। और वो थे अफगानी जो साहब आए थे इस्लाह के लिए दिल्ली में अफगानिस्तान से। तो जब वो गए, उन्होंने पूछा, हजरत ने पूछा है किसी चीज की जरूरत तो नहीं है। कले कहाँ चक्कर में पड़े हो तुम भी, कैसे हजरत, अरे वो मक्कार आदमी है, अब वो अफगानी और दूसरे वो मुरीद, और पीर को ऐसे कह दे कोई, क्या सोचा उसने और बर्दाश्त कर गया। और हजरत के पास जाके उसने कहा, हजरत जो आपका बीवी है बहुत खराब है, जी चाह रहा था उसका गला दबा दे, उसने ऐसे कहा, अरे खबरदार खबरदार ऐसा ना करना। कहा ये जो मेरे दर्जे देख रहे हो तुम, इतने ऊंचे दर्जे पे जो अल्लाह ने मुझे पहुंचाया है, ये काहे से पहुंचाया पता है, बीवी की अजियतों पर सब्र करने की वजह से। इसका ये मतलब नहीं है कि सारी बीवियां अपने शौहरों को अजियत देना शुरू कर दे और शौहर सोचे कि अजियत बर्दाश्त कर लो, मिर्जा साहब के दर्जे को पहुंच जाएगी। बड़े अल्लाह वाले आदमी थे, तो गौर दे कि मिर्जा साहब जो थे वो किसी तरह कायल नहीं थी। एक मर्तबा हजरत जो है कि करामत जाहिर हुई और हजरत हवा में उड़े और घर की तरफ से निकले, बीवी ने देखा। और शाम को मिर्जा साहब से कहा, तुम अपने आप को बुजुर्ग बता दो, बुजुर्ग मैंने आज देखा है। क्या बुजुर्गी देखी, कहा वो हवा में उड़ रहे थे। मिर्जा साहब समझे, लगता ही अब मोतकिद हो गई, इसकी समझ में बात आ गई है। कहने वो कोई और नहीं था, मैं ही था। कहा जब ही टेढ़े टेढ़े उड़ रहे थे तो
गैर की मानेंगे बेचूनो चरा और हम कहेंगे फी निकाली जाएगी, यानी जब तय ही कर लिया फी निकालना है, नफ्स और आयब पैदा कर रहा है, तो ऐसा आदमी एतराज करता है। ये कुरान पर एतराज जो उन्होंने किए थे, वो जानते थे कि इससे अच्छी मिसाल नहीं हो सकती है, मगर अपनी बात पर अड़े हुए थे, कुरान को अल्लाह का कलाम नहीं मानेंगे। इसलिए क्या कह रहे हैं, कुरान में कहीं मक्खी का जिक्र होना चाहिए, कहीं मकड़ी का जिक्र होना, कहीं मच्छर का जिक्र होना चाहिए। अल्लाह ने जवाब क्या दिया सुनिए, إِنَّ اللَّهَ لَا يَسْتَحْيِي أَنْ يَضْرِبَ مَثَلًا مَا بَعُوضَةً। अल्लाह ताला को हया नहीं आती, अल्लाह शर्माते नहीं हैं। أَنْ يَضْرِبَ مَثَلًا مَا بَعُوضَةً, मच्छर जैसी चीज को मिसाल में पेश करने से, मच्छर की मिसाल बयान करने से, मक्खी की मिसाल बयान करने से, मकड़ी की मिसाल, अल्लाह ताला हया नहीं करते, शर्माते नहीं हैं। शर्माने का मतलब, जब आदमी किसी चीज से शर्माता है तो वो काम करता है नहीं करता, नहीं करता। शर्माने का मतलब ये है, इन जैसे बेवकूफों की वजह से अल्लाह ऐसी मिसालें बयान करना छोड़ेगा नहीं। इन्नल्लाह ला यस्तही अन यज़रिब मसलन मा बऊज़ा, अल्लाह ताला शर्माते नहीं है इस बात से कि मिसाल बयान करें, मसलन कोई भी मिसाल, बऊज़ा ख्वाह मच्छर की क्यों ना हो। फिर क्या कहा, फमा फौकहा, या जो मच्छर से भी ज्यादा बढ़ी हुई चीज हो, अल्लाह उसकी भी मिसाल देने में हया नहीं करते। बात को समझाना है, अगर हया करेंगे तो बात समझ में कैसे आएगी। अल्लाह मच्छर की भी मिसाल देता है, और मच्छर से जो ज्यादा आगे बढ़ी हुई हो, मच्छर से आगे बढ़ी हुई क्या चीज हो सकती, बोलो। मच्छर से आगे बढ़ी, आगे बढ़ने का मतलब यानी मच्छर से ज्यादा हकीर, मच्छर मामूली सा होता है, इससे हकीर चीज क्या है, का मच्छर का पर, क्या है, मच्छर का पर। हदीस में उसको बताया गया, लौकानत दुनिया इंदल्लाह तजीनु, अगर मिसला जिनाह बऊज़तिन, अगर दुनिया की वकात और कद्र अल्लाह के वहां मच्छर के पर के बराबर भी होती, मा सका काफिरन शरबतम मिनहू, अल्लाह किसी काफिर को उसमें से एक घूट भी न पिलाता। तो वहां हुजूर ने क्या बताया, इतनी बड़ी दुनिया की हकीकत अल्लाह ताला के वहां कितनी है, बंद हो गई आंखें, होने लगी बंद, इन्ना लिल्लाहि वा इन्ना इलैहि राजिऊन। अभी इधर उधर घूम रही थी और उसके बाद बंद होने लगे, सकीना नाजिल होने लगा। मसलन मा बऊज़तिन फमा फौकहा, अल्लाह हया नहीं करते, शर्माते नहीं है कि मिसाल बयान करें, मच्छर की है जो उससे बढ़ी हुई हो, मच्छर हकीर है, इससे भी कम दर्जे की अगर चीज होगी तो उससे कम दर्जे की चीज अल्लाह ताला मिसाल में बयान फरमाते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है, फअम्मल्लज़ीन आमनू फयअलमून अन्नहुल हक मिन रब्बिहिम, जब अल्लाह मिसाल बयान करता है और लोग मिसाल सुनते हैं तो फड़क उठते हैं ईमान वाले, और क्या कहते हैं, वाकई अल्लाह का कलाम है और इससे ज्यादा अच्छी मिसाल हो रही है। अल्लाह फरमाता है, फअम्मा अल्लज़ीना आमनू फयअलमूना अन्नहुल हक्कु मिन रब्बिहिम, बहरहाल वो लोग जो ईमान वाले हैं वो जानते हैं कि ये बरहक है, मिसाल ये कलाम बरहक है और अल्लाह ही की तरफ से नाजिल हुआ है, और इससे अच्छी मिसाल बोलो नहीं हो सकती, ईमान वाले कहते हैं। और दूसरे लोग क्या कहते हैं, वअम्मा अल्लज़ीना कफरू फयकूलूना माज़ा अरादल्लाहु बिहादा मसला, और वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया है, यानी जानबूझ के काफिर बने हुए हैं, समझ में आ गया है फिर भी मानने के लिए तैयार नहीं है, वो जब इस जैसी मिसालें सुनते हैं तो क्या कहते हैं, फयकूलूना माज़ा अरादल्लाहु बिहादा मसला, तो वो कहते हैं अल्लाह ने इस मिसाल से क्या इरादा किया है, बताइए इस मिसाल की क्या जरूरत थी, कहीं मक्की और मच्छर का जिक्र होना चाहिए। देखा, दो तबके हो गए सामने, एक सुनने के बाद उसका ईमान बढ़ जाता है, और एक वो है जिसका ऐसी चीजें सुनने के बाद कुफ्र, बोलो कुफ्र बढ़ जाता है, वो पहले से काफिर था, जब अल्लाह की कलाम का मजाक उड़ाएगा तो कुफ्र क्या होगा, घटेगा बढ़ेगा और बढ़ेगा।
पहले से ईमान था, और अल्लाह ताला की जब नई आयत नाजिल हुई उस पर जब ईमान आदमी लाएगा तो ईमान घटेगा बढ़ेगा? बढ़ेगा। अल्लाह फरमाता है, अल्लाह मिसाल बयान कर देता है, इस मिसाल से क्या होता, किसी की गुमराही बढ़ती है और किसी की हिदायत बढ़ती। फरमाया युदुल्लु बिही कसीरा व यहदी बिही कसीरा, अल्लाह इसके जरिए से बहुत से बंदों को हिदायत अता फरमाता है, उनका ईमान तरक्की कर जाता है। व युदुल्लु बिही कसीरा, और बहुत सारे लोगों को अल्लाह गुमराह कर देता है, वो इनकार करके एतराज करके ऐब निकाल कर पहले से गुमराह थे और गुमराही बढ़ जाती है। कहा कुरान के जरिए से हिदायत मिलेगी या गुमराही? अल्लाह कर बहुत से लोग हिदायत पाते हैं और बहुत से लोग गुमराह हो जाते हैं, तो कुरान तो हिदायत की किताब, गुमराह कैसे हो जाते हैं? का गुमराही में कुरान का कसूर नहीं है, खुद उनका कुरान का कसूर, बोलो नहीं, खुद उनका कसूर है। इसलिए कि एक आदमी है और वो कमजोर है, कमजोरी है, तो हकीम ने बताया कि भाई आप खाने में घी इस्तेमाल किया कीजिए, और घी जो होता है असली घी, उसमें ये पावर होता है कि आदमी की कमजोरी को खत्म करता है, ताकत को बढ़ाता है। अब वो आदमी उसने सोचा, और उसके बाद उसको आ रहे थे 10, काहे की बीमारी थी, 10 आ रहे थे उसको लूज मोशन, और उसने 50 ग्राम घी पी लिया, तो अब क्या होगा बताइए? जितना कमजोर था और कमजोर हो जाएगा। कहले घी बहुत कमजोर करता है, गलत है, घी में ताकत है और घी में पावर है, और घी जो है ताकतवर चीज है, गलत है, हमें तो उसने कमजोर कर दिया। तो क्या कहा जाएगा? घी तो ताकतवर है, मुकव्वी है, तुम्हारा मैदा ही खराब है, तो क्या किया जाए? घी में कमी नहीं है, नक्स नहीं है, तुम्हारे मैदे में कमी है। कुरान तो किताब हिदायत है, इससे हिदायत का जो तालिब होगा उसे हिदायत मिलेगी, और जो आदमी सूरज को देखे और देखने के बाद आंखें बंद कर ले और तहखाने में घुस जाए और सारे खिड़की दरवाजे बंद कर ले और कहे सूरज में रोशनी नहीं है, तो फिर कसूर किसका है? सूरज का है ना। आंखें अगर है बंद तो फिर दिन भी रात है, आंखें अगर है बंद तो फिर दिन भी रात है, इसमें भला कसूर है क्या आफताब का? सूरज का क्या कसूर है? तुमने खुद ही आंखें बंद कर रखी हैं। ये तो किताबे हिदायत है, अगर तालिब बनोगे तो हिदायत मिलेगी, और अगर एतराज करोगे तो बजाय हिदायत के गुमराही और बढ़ती चली जाएगी। हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह हमारे बुजुर्गों में से बहुत बड़े बुजुर्ग हैं, और उम्मत की इस्लाह के लिए उन्होंने बयान भी किए और किताबें भी लिखी। कितनी किताबें लिखी पता है? 1000। कितनी? 1000। हर मौजू पे किताब, हर टॉपिक पे किताब, उम्मत भटके नहीं। अफाल, आमाल, अकवाल है, मामलात, अखलाक, बहिश्ती देवर, क्या नहीं है बहिश्ती देवर में बताइए आप? कितनी मुफीद किताब, कितनी आला दर्जे की किताब। तो तावीज जो है वो बहुत सारे लोग तावीज लिखते हैं और उनको ये भी नहीं पता होता ये तावीज जो है बजाय फायदे के नुकसान करेगा, ये शिर्क है, ये कुफर है, इसका लिखना भी शिर्क है, इसको गले में लटकाना भी शिर्क है, मगर तावीज लेने वालों को इससे मतलब नहीं है और देने वाले को भी इससे मतलब नहीं है, उसकी दुकान चल रही है और इनका इनका काम निकल रहा है। ऐसे बहुत से लोग तावीज देते हैं, उन तावीज़ों में से एक तावीज़ है और बहुत से लोग बरकत के लिए अपनी दुकानों पर भी लटकाते हैं और घरों में भी लटकाते हैं, उस तावीज़ का नाम है नादे अली। क्या नाम है? अरे बोलो, नादे अली। क्या है इसमें?
نادي عليا مظهر العجائب والغرائب عونا في كل مصائب. جب مصیبت میں مبتلا ہو, بیماری میں مبتلا ہو, تو اللہ کو نہ پکارو, علی کو پکارو. نادی علیاً, علی کو پکارو, اللہ کو نہیں. کس کو پکارو؟ علی کو پکارو. مظہر العجائب والغرائب, عجیب و غریب باتیں ان سے ظاہر ہوتی ہیں. وہ ہر مصیبت میں مدد کرنے کے لیے آتے ہیں. یہ رافضیوں کا بنایا ہوا ہے, مگر آپ سنیوں کے گھروں پہ آپ اسے دیکھ لیں گے, دکانوں پہ دیکھ لیں گے آپ, گلے میں بھی لٹکائے ہوئے ہیں. دینے والا, ہم رافضی کے پاس تو گئے نہیں تھے لینے کے لیے تعبیر. ارے جس کے پاس گئے تھے وہ بھی تو جاہل ہے, اس کو کیا پتا؟ یہ شرکیہ کلمات ہیں, یہ کفریہ کلمات ہیں. تو اس لیے حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کی نگاہیں کتنی دور تک تھیں. ان کا لوگ تعویذ مانگیں گے بھی اور لوگ تعویذ بولو لکھیں گے بھی. تو کیوں نہ ایک ایسی کتاب لکھ دی جائے کہ جس کے ذریعے سے وہ لوگ تعویذ لکھیں, اور وہ قرآن سے باہر نہ ہو, قرآن ہی کی آیت ہو. ہر مرض کی دوا, ہر بیماری کا علاج, ہر مشکل مسئلے کا حل, برکت کے لیے, کاروبار میں ترقی کے لیے, کوئی کھو جائے تو اس کو بلانے کے لیے, زوجین میں اگر نفرت ہو تو محبت پیدا کرنے کے لیے, جتنے مسائل ہیں سب کے لیے حضرت نے ایک کتاب لکھ دی تعویذ کے لیے. اس کا نام ہے اعمال قرآنی. کیا نام ہے؟ قرآنی اعمال, سب قرآن کی آیتیں, تاکہ اگر کوئی دے, اور قرآن میں کیا ہے بولو؟ شفا ہے, نہیں ہے. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين, اور ہم قرآن میں وہ آیتیں نازل کرتے ہیں جو ایمان والوں کے لیے رحمت بھی ہیں اور جس میں شفا اللہ نے رکھی ہے. تو حضرت نے وہ کتاب لکھ دی. ایسے ہی بہت سے لوگ جمعے کے خطبہ, بیچارے امام ہوتے ہیں اور بہت سے خالی حافظ ہوتے ہیں, بہت سے حافظ بھی نہیں ہوتے, امامت کر رہے ہیں, اب جمعے کا دن ہے, اب ان کو خطبہ پڑھنا ہے, اب خطبہ بیچاروں کو یاد نہیں ہے, تو خطبہ کہاں تلاش کریں؟ اگر تلاش بھی کیا تو بازار میں کئی طرح کے خطبے آتے ہیں, کچھ بدعتیوں کے خطبے ہیں, کچھ رافضیوں کے خطبے ہیں, اس میں الٹی سیدھی باتیں لکھی ہوئی ہیں. تو جماعت ہو رہی ہے, اتنے مسلمان سنیں گے تو الٹے سیدھے خطبے سن لیں گے. اس لیے حضرت تھانوی نے باقاعدہ جمعے کے خطبوں کے لیے, عید کے خطبوں کے لیے ایک الگ سے کتاب لکھ دی. دیکھا آپ نے کتنی کتابیں لکھی؟ 1000. امت کے لیے ہر کتاب کی ضرورت. تو ان کتابوں میں سے ایک کتاب ہے, اس کا نام ہے اغلاط العوام. کیا نام ہے؟ اغلاط العوام. اغلاط العوام کا مطلب کیا ہے؟ وہ غلطیاں جو عام پبلک کرتی ہے بولنے میں. صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے؟ تو حضرت نے ایک طرف لکھا صحیح یہ ہے اور غلط یہ ہے, تاکہ آدمی اس کو پڑھ کے سمجھ جائے ہم غلط بولتے تھے, غلط یہ غلط نہیں, یہ صحیح. جیسے ہم لوگ کیا بولتے ہیں؟ صابن. ارے بولتے نہیں, یہ صابن نہیں ہے, صابون. کہیں معلوم یہ ہوا, معلوم صحیح نہیں ہے, معلوم ہوا. ارے بولتے نہیں بولتے, ایسے نہ معلوم کتنے لفظ ایسے ہیں. انشاءاللہ بول رہے ہیں, مگر انشاءاللہ کہاں پہ بولنا چاہیے؟ کہیں اچھا ہم جا رہے ہیں انشاءاللہ, ہم جا رہے ہیں انشاءاللہ. اب بتائیے یہاں انشاءاللہ کو کوئی تک ہے؟ وعدہ کرو تو کہو انشاءاللہ ہم آئیں گے آپ کے پاس انشاءاللہ کل, تو ٹھیک ہے. لیکن جا رہے ہیں آپ اور کہیں ہم انشاءاللہ جا رہے ہیں, اگر اللہ نے چاہا تو جا رہے ہیں. تو غردے کی بہت ساری غلطیاں ایسی ہیں جو عوام کرتے ہیں, بولنے میں غلطی ہوتی ہے اور بیچاروں کو علم ہوتا نہیں ہے صحیح ہے یا غلط ہے. حضرت نے کتاب لکھ دی, اس کا نام رکھا اغلاط العوام.
अवाम की गलतियां, पब्लिक की गलतियां उस किताब को पढ़कर ताकि आदमी अपनी इस्लाह कर ले, और पढ़े लिखे लोगों में अगर वो बोलेगा तो उसको क्या होगा, वो शर्मिंदा नहीं होगा, वरना लोग उसका मजाक उड़ाएंगे और कहेंगे बताइए, नहीं मानेंगे आप तो शर्मिंदा होगा। इसी तरीके से हजरत ने एक किताब और लिखी बड़ी जबरदस्त, उस किताब का नाम है इस्लाहुर रुसूम। इस्लाहुर रुसूम, रुसूम जो रस्में हैं, शादी की रस्में, खतने की रस्में, शब बरात की रस्में, मुहर्रम की रस्में, मगनी की रस्में, अकीके की रस्में, कितनी रस्में पता है हम लोगों को? नहीं मालूम है। वो किसको पता है मालूम? मुफ्ती आजम को। मुफ्ती आजम कौन है? घर की औरतें। वो क्या कहती हैं? अरे तुम लोगों को नहीं पता है शादी में क्या होता है, चुप रहो, बोलना नहीं। ये भी होना चाहिए, कंगना भी होना चाहिए। मकान जब बने, जब दरवाजा लगे तो एक लट्टू उसमें लटकाया जाए, होता है पहले तो होता था, अब होता नहीं होता है। और नाल भी उसके ऊपर ठुकवा देना चाहिए घोड़े की, है ना, इससे बलाएं अलग दफा होती हैं। और इसी तरीके से बच्चे की जब विलादत हो तो औरत के सरहाने जो है एक छुरी रख देना चाहिए, उससे बलाएं वलाएं कट जाएंगी। और मसूर की दाल पकाना चाहिए, और ये होना चाहिए। खुदा जाने इतनी रस्में, इतनी रस्में हम लोगों को पता नहीं, अगर आप किताब पढ़ेंगे तो आपको अंदाजा होगा, अरे इतनी रस्में। और रस्में भी क्या हैं, ये बदलती रहती हैं, नहीं समझे, बदलती रहती। देखो एक है सुन्नत, गौर से सुनिएगा, बड़ी ज़बरदस्त बात है। मुफक्किर इस्लाम हजरत मौलाना अली मियां साहब नदवी रहमतुल्लाह अलैह की बात है, हजरत ने फरमाया कि देखो भाई, एक है सुन्नत और एक है बिदत, रस्म। तो फरमा सुन्नत जो है ये इंटरनेशनल है। क्या है? इंटरनेशनल का मतलब हर जगह सुन्नत उसी शक्ल में मिलेगी आपको, हिंदुस्तान में, पाकिस्तान में, चाइना में, अमेरिका में, बर्तानिया में, सऊदी, कहीं दुनिया में चले जाओ, सुन्नत है तो ओरिजिनल है एक ही। और कहा ये जो है रस्में और बिदतें, कहा ये लोकल है। लोकल का मतलब लोकल कंपनी की दवा है, आप बड़े शहर में तलाश करेंगे मिलेगी नहीं आपको, मिलेगी नहीं मिलेगी। ऐसे बिदतें जो हैं ये लोकल हैं, लखनऊ में बिदतें कुछ और हैं, अगर आप और आगे बढ़े जाएंगे तो वहां दूसरी, किसी और मुल्क में पहुंच जाए वहां तीसरी है, और किसी और जगह पहुंच जाए वहां कुछ और है, यहां नहीं है वहां नहीं वहां, तो ये लोकल है। तो रस्में कितनी होती हैं हम लोगों को पता नहीं, अगर आप उस किताब को पढ़ेंगे तो आप हैरत में पड़ जाएंगे, इतनी रस्में। अच्छा ये भी रस्म है, ये भी रस्म है, ये भी रस्म है कि जब अकीका हो तो अकीके में जो दस्त उसकी है ये किसको देना चाहिए, जो बच्चे को जनाने के लिए आती हैं दाइयां का, उसको दे, उसका हक है। और ये फुला का नाम, कितनी रस्म है। तो हजरत ने ये किताब क्यों लिखी बताइए, क्यों लिखी? उसका नाम है इस्लाहुर रुसूम, ताकि आदमी रस्मों को पढ़े और समझ जाए ये रस्में खिलाफ शरीयत हैं, इनका सुन्नत से कोई ताल्लुक नहीं, इबादत से, शरीयत से कोई ताल्लुक नहीं, ताकि लोग ये रस्में करें या ना करें। अरे बोलो, सोच रहे हैं क्या कहें, करें या ना करें। किताब काहे के लिए लिखी थी? इस्लाह हो जाए, गलती में लोग मुब्तला हैं, रस्में हो रही हैं और इल्म नहीं है इसलिए सारी रस्में हो रही हैं। इल्म हो जाएगा तो फिर ये रस्में नहीं करेंगे, सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजारेंगे, इसीलिए तो लिखी थी। एक साहब ने जब वो किताब पढ़ी तो कहने, अच्छा हमें नहीं मालूम था ये भी रस्में हैं, हम तो इतनी रस्में करते थे, हमें पता नहीं, इससे तो बहुत सी रस्में मालूम हो गई, हम ये सब किया करेंगे, हम ये सब किया करेंगे। तो उन्होंने किताब काहे के लिए लिखी थी?
ताकि रस्मों की इस्लाह हो जाए, मगर वो आदमी क्या कर रहा है, और रस्मों में मुब्तिला होकर के और गुमराही में जा रहा है। मकसद इस्लाह है लेकिन वो गुमराह और किताब का कसूर नहीं है, कसूर किसका है, उस मुजरिम के। अल्लाह क्या कर, हमने मिसालें कुरान में बयान की हैं, हम मिसाल बयान करना छोड़ेंगे नहीं। मिसालें बयान करने के बाद लोग दो गिरोहों में बट जाएंगे, एक ईमान वाले होंगे वो तो क्या कहेंगे, क्या मौके की मिसाल है, इससे अच्छी मिसाल हो नहीं सकती, उनकी हिदायत बढ़ जाएगी। दूसरे जो काफिर हैं, मुआनिद हैं, जो जिद्दी हैं, हर धर्म हैं, वो क्या कहेंगे, हम नहीं मानेंगे इसको, और उसमें आयब निकालेंगे। जब आयब निकालेंगे तो क्या होगा, पहले से गुमराह थे, गुमराही ये मतलब है, वरना है तो कुरान किताब हिदायत, मगर वो अपने लिए गुमराही जो बढ़ा रहे हैं ये कुरान की वजह से नहीं है, बल्कि उनकी समझ और अक्ल का फेर है। खुदा जब दीन लेता है तो अकलें छीन लेता है। जितनी रस्में और बिदतें हैं सब में क्या है, खिलाफ शरीयत भी हैं और अकल के भी खिलाफ, क्या है, अकल के भी खिलाफ है, और बड़े बड़े अकलमंद ये काम कर रहे हैं, जैसे जैसे मरने के बाद तीसरे दिन तीजा और चालीसवें दिन चालीसवें और साल भर के बाद बरसी। ये तीजा तीसरे दिन क्यों है भाई, पहले दिन हम तो पहले दिन करेंगे, कहें पहले दिन नहीं होता है, पहले दिन नहीं होता है, तीसरे दिन होता है। अच्छा तीजे का मतलब क्या है, का मतलब यह है कि जो मर गया है उसको जल्दी से जल्दी सवाब पहुंचा दे, तो सवाब को जरूरत उसको कब पड़ेगी, तीसरे दिन पड़ेगी ना, अरे बोलो, फरिश्ते जैसे ही लिटाया गया और उसके बाद जब वापस होने लगे लोग, हदीस में आता है कि मुर्दा वापस जाने वालों के जूते और चप्पलों की आवाज सुनता है, और फौरन फरिश्ते आ गए। क्या नाम है उन फरिश्तों का, अरे बोलो ना, कह दें, कुछ लोग कह दें हम क्यों बोले बिला वजह है, क्या नाम है, मुनकर नकीर। ये मुनकर नकीर क्या होता है, मुनकर के माने हैं अजनबी, ना शनासा, ना देखा हुआ, ना जान ना पहचान, मुनकर और नकीर, नकीर के भी यही माना है। उन फरिश्तों को दुनिया में किसी ने देखा नहीं, कब्र ही में आदमी जाके देखता है। उनका नाम मुनकर और नकीर है, बाद लोगों ने कहा, और बाद लोगों ने कहा जो बुरे लोगों की कब्र में आते हैं उनका नाम मुनकर और नकीर है, और जो नेक लोगों की कब्र में सवाल जवाब करने आते हैं उनका नाम मुबशिर और बशीर है। क्या नाम है, मुबशिर और, ये सुना था कभी, मुनकर नकीर, मुनकर नकीर, मुबशिर खुशखबरी सुनाने वाला, बशीर अच्छी खबर सुनाने वाला, ये दो फरिश्ते आते। अब उसके बाद अब तीन सवाल करते हैं, तीनों सवालों का अगर जवाब उसने सही सही दे दिया तो क्या कहते हैं, वो क्या कहते हैं, हदीस में आता है अल्लाह कहता अफरिशूहु मिनल जन्ना, जन्नत का फर्श बिछा दो, जन्नती फर्श बिछ गया, और खोल दो जन्नत का दरवाजा ताकि जन्नत की हवाएं आना शुरू हो जाएं। कब, किस दिन, तीन दिन के बाद ना, अरे किस दिन, उसी वक्त। और उसके बाद वो कहता है कि अरे मेरे घर वाले रो रहे होंगे, घर वाले बहुत परेशान होंगे, और हम जो है मुझे थोड़ी देर के लिए जाने की इजाजत दे दीजिए, हम घर वालों को बता दें हम बहुत आराम से हैं। कहले नहीं, यहां जो आता है वो जाता नहीं है, नम करो मतिल उरूस, इस तरह सो जाओ जैसे पुरानी दुल्हन सोती है, पुरानी दुल्हन है, नई दुल्हन कोई फिक्र ही नहीं, और कौन जगाता है उसको, जो उसको सबसे ज्यादा महबूब होता है वही उसको जगाता है। अब तुम यहां सो जाओ,
तुम्हें जो सबसे महबूब है, सबसे महबूब वही तुम्हें जगाएगा। और मोमिन के नज़दीक सबसे महबूब कौन है? अल्लाह तबारक व तआला। والذين آمنوا وشد حب لله اللہ فرماتا ہے يحبونهم كحب الله یہ محبت کرتے ہیں غیر اللہ سے ایسے جیسے اللہ سے محبت کرنا چاہیے۔ والذين آمنوا وشد حب لله اور جو ایمان والے ہیں وہ اللہ کی محبت میں بڑے پکے ہیں، اس سے زیادہ کوئی محبت کسی سے نہیں کرتا۔ ہر ایمان والے کو محبت اللہ سے جتنی ہوتی ہے اتنی کسی اور سے نہیں ہوتی ہے۔ فرمایا کون جگہ؟ وہی جگہ ہے۔ اور اگر وہ گڑبڑ ہوا تو فرشتے سوال کریں گے، ایک تو فرشتے، پھر وہ آئے کیسی شکل میں؟ کیسی شکل میں؟ ڈراؤنی شکل، سودا زرقا، حدیث میں آتا کالے کالے اور نیلی نیلی آنکھوں والے ایک دم سے قبر میں آ گئے۔ تو اگر آدمی قبر میں نہ ہو، خالی قبرستان میں ہو اور رات کا ٹائم ہو، ہے نا، اور اکیلا ہو اور پیچھے سے کوئی آدمی آواز دے، تو آدمی کیا ہوگا بتائیے؟ ارے بے ہوش ہو جائے گا۔ یہ قبر میں نہیں، قبر کے باہر ہے ابھی۔ اللہ جانے کون پکار رہا ہے، کوئی مردہ تو نہیں نکل آیا قبر سے۔ اور اگر قبر میں ہو اور ڈراؤنی شکل میں، فرشتے جب اندر آ جائیں گے تو ان کو دیکھتے ہی کیا ہوگا بتائیے؟ بڑی خوشی ہوگی نا، آدھی جان نکل جائے گی، پھر سے جان ڈالی گئی، پریشان ہے بات تاری۔ اب اس نے سوال کرنا شروع کیے گرجدار آواز میں، من ربو کا، کون ہے تیرا رب؟ اب وہ کیا کہہ رہا؟ ہاں ہاں لا ادری، ہائے افسوس، ہائے افسوس، مجھے معلوم کہ یہ تو رٹ کے ہم جائیں گے، دے دیں گے جواب۔ پتا ہے آپ کو ایسا نہیں ہے، قبر میں کوئی جھوٹ نہیں بول سکتا۔ فرشتہ پوچھ رہا ہے تمہارا کیا مذہب تھا؟ اور مذہب تو اس کا اسلام تھا نہیں، مگر اس نے کیا کیا؟ جان بچانے کے لیے کہہ دیا۔ وما دینوں کا، تمہارا دین کیا ہے، مذہب کیا ہے؟ تو اس نے کہا اگر اسلام نہیں کہیں گے تو مارے جائیں گے۔ اب تو سب کچھ کھل چکا ہے، دیکھ ہی چکے ہیں سچا مذہب، سچا دھرم کون سا تھا؟ اسلام تھا۔ اب اسی سے نجات مل سکتی ہے۔ اس نے فرشتوں سے کہہ دیا میرا دین اسلام ہے۔ نہیں، نہیں کہے گا، نہیں کہہ سکتا۔ پھر کیا کہے گا؟ ہاں ہاں لا ادری، ہائے ہائے مجھے پتا نہیں۔ وما تقول فی هذا الرجل، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک چہرہ نظر آیا قبر میں، اور کہا گیا اس شخص کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے، کیا کہتے ہو تم؟ یا تو آپ کی شبی نظر آئی، یا پھر آپ کی قبر تک جتنے پردے ہیں وہ سب ہٹا دیے جاتے ہیں اور آدمی براہ راست زیارت کرتا ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، کیا کہتے ہو؟ تو اگر ایمان والا ہے وہ کیا کہتا ہے؟ ھذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور وہ غیر ایمان والا ہے تو کیا کہتا ہے؟ ہاں ہاں لا دی۔ دنیا میں لوگوں نے سنا ہے تین سوال ہوتے ہیں، تین جواب ہوئے۔ پہلا سوال تمہارا رب کون ہے، دوسرا سوال تمہارا دین کیا ہے، تیسرا سوال اس شخصیت کے بارے میں۔ یہی سوال ہے، کوئی مشکل تھوڑی ہے۔ خوب رٹیں گے ہم، رٹا لگائیں گے اور قبر میں جائیں کھٹ سے بتا دیں گے۔ کہا یہ نہیں چلے گی بات، قبر میں جھوٹ نہیں چلے گا۔ فرشتوں کو کوئی آدمی غلط بیانی نہیں کر سکتا۔ اور اس سے بڑی بات، فرشتوں کے سامنے قبر میں تو آدمی جھوٹ نہیں بولے گا، لیکن قیامت کے دن میدان محشر میں، اللہ کی عدالت میں جھوٹ بولیں گے۔ قبر میں کوئی جھوٹ نہیں بول سکتا، مگر میدان محشر میں اللہ کی عدالت میں لوگ جھوٹ بولیں گے اور جھوٹی قسمیں بھی کھائیں گے۔ کون کھائے گا جھوٹی قسم؟ جو دنیا میں کھاتا تھا وہی کھائے گا۔ جھوٹ بولیں گے، کیا جھوٹ بولیں گے؟ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، قرآن میں ہے،
क्या कहेंगे, वल्लाहि रब्बिना मा कुन्ना मुशरिकीन, वल्लाहि रब्बिना मा कुन्ना मुशरिकीन, अल्लाह की कसम हमारे रब हमने कभी शिर्क नहीं किया, कभी हमने चादर नहीं चढ़ाई, कभी हमने कब्र के आगे सजदा नहीं किया, कभी हमने गैरुल्लाह से नहीं मांगा, अरे अल्लाह हमने बुतों के आगे सजदा नहीं किया, अल्लाह की कसम है हमारे रब हमने कभी शिर्क नहीं किया, और हालांकि जिंदगी भर शिर्क करते रहे और बाहर वालों को पता भी नहीं था, नमाज भी पढ़ते रहे और घर में शिर्क भी करते रहे, क्या हर जुमेरात को एक ताक के ऊपर हार चढ़ाते हैं, बहुत से घरों में बने हुए अब भी वहां हर जुमेरात को नया हार और मिठाई का डिब्बा भी रखा जाता है, नजर नहीं आता कौन साहब हैं, मगर ये कि ये है क्या, कहने देखो भाई अगर जिस दिन ये हम नहीं करते हैं लड़का बीमार हो जाता है, मुसीबत में फंस जाते हैं, ये क्या है, ये तौहीद है, ये शिर्क नहीं है, ये शिर्क ही तो है, किससे शिर्क, किसको शरीक कर रहे हो, किससे डर रहे हो, जिन बाबा जिन्नात हैं वो सताएंगे अगर मिठाई नहीं खिलाएंगे उनको जुमेरात को, हफ्ते भर की जरूरत नहीं, खाली जुमरात जुमरात पे राजी हो जाते हैं, जुमरात को खिला दो खाली और जुमरात के दिन हार चढ़ा दो, उसके बाद पूरे हफ्ते की छुट्टी, वो इतने पे चंद खुटियों पे वो राजी हो जाते हैं, ऐसे बड़े बड़े लोग, और जिन क्या कह रहे हैं, وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْإِنسِ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا, इंसानों में से कुछ लोग जिनों से पनाह मांगते थे, डरते थे, मदद मांगते थे और उनसे मुरादे मांगते थे, इन इंसानों ने जिनों से पनाह मांग मांग कर खुशामदे कर करके जिनों के दिमाग और खराब कर दिए, ये जिनों का बयान कुरान में है, सूरह जिन में, शिर्क होता है नहीं होता बताइए, और क्या कहेंगे अल्लाह ताला के सामने, क्या कहेंगे, वल्लाहि रब्बिना मा कुन्ना मुशरिकीन, कसम है अल्लाह की, कसम है अल्लाह की, हम लोगों ने शिर्क नहीं किया। तो अब सवाल ये है, फरिश्ते कब्र में आते हैं, वहां झूठ नहीं बोलेगा, हमारा दीन इस्लाम है, ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और मेरा रब अल्लाह, वहां नहीं झूठ बोलेगा और अल्लाह के सामने झूठ बोलेगा, ऐसा क्यों है, फरिश्ते बड़े हैं या अल्लाह, अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह के सामने झूठ बोल रहे हैं और फरिश्तों के सामने झूठ नहीं बोल रहे हैं, क्यों, कहा अल्लाह ने कब्र में फरिश्तों के आगे झूठ बोलने की कुदरत ही नहीं दी, ताकत नहीं दी, वरना वहां भी झूठ बोल देते, और अल्लाह ने अपने आगे बंदों को झूठ बोलने की ताकत दी है, क्यों, इसलिए कि अल्लाह को मालूम है ये झूठा है, फरिश्तों को मालूम नहीं है झूठा है, अगर कब्र में झूठ बोलने की अल्लाह इजाजत दे देता तो फरिश्तों को तो पता नहीं है, है ना, तो फरिश्ते क्या करते, कब्र में किसी को अजाब बोलो होता ही नहीं, बस सबने जवाब रट लिया है, तीन सवाल है, तीन जवाब है, रट लिए और जाके वहीं, मतलब कुछ भी रहा हो मगर जवाब यही दे दिए, अब फरिश्तों को तो पता नहीं है झूठा है सच्चा है, तो फरिश्ते क्या करेंगे, वापस चले जाएंगे, किसी को अजाब ही ना होता, मगर अल्लाह के सामने किसी का झूठ चलेगा नहीं, अल्लाह ताला क्या करेगा, अल्यौम नख्तिमु अला अफवाहिहिम व तुकल्लिमुना बिअयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून, बहुत बोलती थी तुम्हारी जबान, वहां भी कसमें खाते थे, यहां भी कसम का झूठ बोल दो, मोहर लगा दी मुंह पे, आप तुम्हारे मुंह पे मोहर लगाए देते हैं, व तुकल्लिमुना बिअयदीहिम, और हम इनके हाथों से बात कर लेंगे, पैरों से हमारे ये बात करेंगे, इनका हाथ गवाही देगा, पैर गवाही देगी, इनकी खाले गवाही देगी, इनका चमड़ा गवाही देगा, तो अल्लाह के सामने झूठ चलेगा नहीं, फरिश्तों के सामने चल सकता है, इसलिए वहां तो नहीं बोलेंगे। तो मैं अर्ज ये कर रहा था, ये सवाल और जवाब कब होते हैं, तीन दिन के बाद होते हैं ना कब्र में लिटाने के, इसीलिए हम लोग तीजा तीसरे दिन करते हैं, काहे के लिए,
भाई सवाल जवाब आज हो रहे हैं ना तीसरे दिन, तो आज उसको सवाब की जरूरत है, अभी तो दफनाया गया है, अभी तीन दिन हो जाने थे, सवाल जवाब होंगे जब तो जरूरत पड़ेगी। सवाल जवाब हो रहे हैं फौरन, अगर जवाब दे दिए सही सही अफरीशू मिनल जन्नत, जन्नत का फर्श बिछा दो, और अगर जवाब नहीं दे पाया तो गुर्ज से पिटाई उसी वक्त शुरू हो गई, मतारिका हदीब लोहे का गुर्ज। तो पिटाई कब शुरू हुई? दफन होते ही। और घर वाले क्या कह रहे हैं? तीन दिन तक खूब पिटाई हो जाने दो, फिर बाद में इसाले सवाब कब करेंगे, किस दिन करेंगे? तीजा। आप बताइए अकल के मुताबिक है? आप बोले अब्बा से मोहब्बत है, अब्बा को पहले अब्बा से मोहब्बत है, प्यास उनको लगी है, आप चुप रहे ना, तीसरे दिन शरबत मिलेगा आपको। ये मोहब्बत है, ये अकल के मुताबिक है? और कहे तीसरे दिन दे दिया है, अब जल्दी ना मांगना, आप चालीसवें दिन देंगे तुम, है ना? अगर 40 दिन के बाद फिर समझ लीजिए अब अगले साल इसी तारीख में मिलेगा। ये तीजा, ये 40वां, ये बरसी, ये क्या शरीयत के खिलाफ भी है और अक्ल के भी खिलाफ है। इसलिए दीन की हर बात अक्ल के मुताबिक है। तो अल्लाह ताला ने क्या इरशाद फरमाया? युज़िल्लु बिही कसीरा व यहदी बिही कसीरा। अल्लाह ने कुरान तो हिदायत के लिए नाजिल किया है, मगर अल्लाह इसके जरिए से हिदायत भी देता है बहुत सारे लोगों को और गुमराह भी कर देता है बहुत सारे लोगों को। जैसे उन्होंने किताब लिखी थी इस्लाह के लिए रस्मों की, और उन्होंने क्या कहा? ये सारी रस्में हम शुरू कर देंगे। अल्लाह फरमाता, अच्छा कुरान से गुमराह कौन होता है? हिदायत किसको मिलती है और कुरान से गुमराही, अरे बोलो, किसे मिलती है? अल्लाह ही ने आगे की आयतों में बताया कि गुमराह कौन होगा और हिदायत किसे मिलेगी। जिन लोगों को गुमराही मिलती है उनकी सिफात अल्लाह ताला ने बयान फरमाई हैं, और ये सारी सिफात और अलामात काफिरों की हैं मगर पाई मुसलमानों में जाती हैं। अल्लाह ताला हमारी और आपकी सबकी हिफाजत फरमाए और इन गुजारिशात को कबूल फरमाए, अमल करने की तौफीक अता फरमाए। बकिया इंशाल्लाह फिर अर्ज किया जाएगा।